तो हेलो दोस्तों, क्या आपने कभी सूर्य की रियल आवाज़ सुनी है? अगर नहीं तो आज हम आपको सुनाएंगे इस वीडियो में सूर्य की रियल आवाज़। जी हाँ दोस्तों, हम कोई फेक नहीं बल्कि सूर्य की रियल आवाज़ सुनाएंगे जो कि नासा द्वारा रिकॉर्ड की गई है। तो चलिए सुनते हैं सूर्य की रियल आवाज़। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए सुनते हैं सूर्य की आवाज़। सूर्य की आवाज़ ऐसी होती है, चलिए सुनते हैं। तो दोस्तों, सूर्य की आवाज़ ऐसी होती है। नासा के वैज्ञानिकों का ये कहना है कि हमारे भारत के वेद पुराण में जो एक पवित्र नाम आता है ओम, इससे सूर्य की आवाज़ मैच होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।